तो गाइस अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सभी लोग। तो आज हम लोग आपको दिखाने वाले हैं अपने जानवर हैंड्स दिखाने वाले हैं आपको, और हम कॉकटेल दिखाने वाले हैं हैंड टेम। और देखिए मैं हमेशा ही दिखाता हूँ आपको। तो आज हम लोग दिखाने वाले हैं अपना चूज़ा, पैरेट बीक और कॉकटेल्स हैंड टेम। आइए, तो ये हैं हैंड टेम कॉकटेल्स जो कि काटते हैं थोड़ा थोड़ा, लेकिन हाथ वाले हैं। ये हैंड टेम है, ये हैंड टेम है। और नीचे है इसका नाम है पैरेट बीक, इसका नाम है पैरेट बीक। और आगे आगे अगर चलते जाएंगे तो आती है हमारे पास एक काली मुर्गी भी है, वो है काली मुर्गी हमारे पास ब्राउन है, हमारे पास ब्राउन मुर्गी है। और हमारे पास मुर्गा है, मुर्गी भी है। तीन हमारे पास मुर्गी है, तीन मुर्गियाँ हैं। चूज़े भी हमारे पास 4 चूज़े हैं, 2 लड़कियाँ हैं, 1 लड़का है। चूज़े, तो चूज़े दिखा देते हैं आपको। आए, ये चूज़े हैं, टोटल 4 चूज़े हैं, ठीक है। ये 3 है और एक बोला, एक अपनी माँ के नीचे है, ठीक है। और ये एक मुर्गी है, ये एक मुर्गी है, ये एक मुर्गा है, और मुर्गी इसकी हो रही पीछे, ये एक मुर्गी है। तो हाँ गाइस बताएं, तो ऐसे बताएं आपको कैसे लगे। तो क्या होगा, अच्छे लगे तो ज़रूर कमेंट करें। मैं देख रहा हूँ कुछ लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे, नॉट सब्सक्राइब बहुत ज़्यादा है, सब्सक्राइब बहुत कम है और नॉट सब्सक्राइब बहुत ज़्यादा है। सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को, और मुझे कहना है सब्सक्राइब करें, इससे मैं अच्छा फॉलो करें, मैं खुश हो जाऊँगा इससे। मोबाइल हिलाओ नहीं गाइस, ये कैमरा मैन है, मोबाइल हिला रहा है। तो गाइस मैं कह रहा था कहाँ था मैं, हाँ या कि आप लोग लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और हाँ बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, उसे जरूर दबाएगा। ऐसे ही मुझे फॉलो करते जाएं, फॉलो करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं, फॉलो करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं, करते जाएं।